अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये अल-अहमद का माशाल्लाह से हमने फ़ैन इंस्टॉल किया अपने रूम में। इसकी लुक चेक करें, मैट कलर में है, बहुत ही प्यारा कलर है, आउट क्लास कलर है और मैट ब्लैक में है। और इसकी जो लुक है वो बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत प्यारा पंखा है माशाल्लाह से। और इसका रिव्यू देते हैं आपको। और जो रिमोट है इसका डिजिटल रिमोट है, चेक करें, ठीक है, डिजिटल रिमोट है, इसको चेक करवाते हैं आपको। अपने पंखे को ऑन करते हैं जी माशाल्लाह से। ये फर्स्ट स्पीड है, ये ऑन हो गया मेरा फ़ैन। यहाँ से आपने स्पीड चेंज करनी है इसकी 1 2। ये सेकंड स्पीड पे चल रहा है अभी माशाल्लाह, बेहतरीन एयर थ्रो है सेकंड स्पीड पे। और ये थर्ड स्पीड है इसकी, और ये फोर्थ स्पीड है। इसको हमने 20 दिन इंतज़ार करके मंगवाया है। ये कंपनी में 4 थे पंखे, अब अवेलेबल है माशाल्लाह हमारे पास। और ये 5 नंबर स्पीड है। इसके बाद आता है जी 30 वाट। अब ये 30 वाट, ये फुल स्पीड होगी अब अभी। ये 30 वाट पे चल रहा है, जिस पर एनर्जी एफिशिएंट, मतलब कि एनर्जी बचाएगा आपकी, 30 वाट पे चलेगा। और इसके बाद है जी फुल टर्बो मोड। ये टर्बो मोड है, ये टर्बो मोड पे एंड स्पीड पे जा रहा है ये पंखा। ये चेक करें, ये इसकी हाईएस्ट स्पीड है, हाईएस्ट स्पीड इसकी ना। और ये बेहतरीन काम कर रहा है माशाल्लाह।